दोस्तों ये हमारी अपाची RTR BS4 मॉडल जो इंजन आवाज़ कर रहा था, इसका किट आवाज़ कर रहा था, वो आज हम आपको दिखाएंगे। अभी तक YouTube चैनल पर किसी ने ये नहीं दिखाया कि आवाज़ क्यों करता है और इसके अपाची RTR के डिसएडवांटेज क्या है, वो हम आपको आज बताएंगे। इसमें क्या क्या दिक्कतें होती है। हमारे पास इस गाड़ी को 2 साल हो गए हैं और ये जानते हैं क्योंकि इन्होंने ही सब कुछ कर रखी, इसकी सर्विस सब कुछ यही लोग करते हैं। और ये इनका यहाँ पे आप देख सकते हैं विकास नगर में इनका वो यहाँ पे शॉप है और बहुत अच्छा काम करते हैं। ये आप देख सकते हैं, ये इसकी बैटरी है, इस टाइप से इसकी बैटरी है। लेकिन आज तक जो भी काम हुआ तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन इसमें दिक्कत आ रही थी। इंजन में मुझे 2-4 दिनों से आवाज़ सी लग रही थी, जो आवाज़ कर रही थी किट आवाज़, वह दिखाएंगे हम आपको। आज इंजन से आवाज़ आ रही थी, किस चीज़ की आवाज़ थी आप देख लीजिए। ये असली मिस्त्री है बिल्कुल ढीला पड़े भाई। अब हम ये आपको दिखाते हैं और ये आपको मिस्त्री बताएंगे कि इसमें क्या हो रखा है। कितने की देखिए ये है इसका इंजन। अगर किसी भाई ने इसका देखा नहीं है, इंजन नहीं देखा हुआ, तो ये इसका इंजन है। इसकी टैबिट आवाज़ है और ये दिखाएंगे टैबिट आवाज़ कि मिस्त्री जी बोल रहे हैं कि टैबिट आवाज़ कर रहे हैं इसमें। और टैबिट होते क्या है ये भी हम आपको दिखाएंगे कि टैबिट क्या होते हैं। ये इसका इंजन है। मार के टॉप कर लेना। ये टॉप का, ये देखो कितनी आवाज़ कर रही है, इसलिए आवाज़ करते हैं। अगर ये ऐसी चाल ना होनी चाहिए इनमें। पहले ही आ जाएगा बस ये कर लो। दोस्तों ये आप देख सकते हैं, ये कर रहे वो आवाज़, जो आवाज़ आ रही थी, जो किट की आवाज़ आ रही थी, आप देख सकते हैं जो आवाज़ आ रही थी, आप देख लीजिए। क्योंकि ये गाड़ी बहुत अच्छी है, गाड़ी में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसका जो कुछ टाइम बाद इंजन बहुत आवाज़ करता है। और ये अभी तक जो गाड़ी चली है मात्र 20,000 किलोमीटर चली हुई है, लेकिन इसमें आवाज़ आनी शुरू हो गई है। इंजन काफ़ी अच्छा प्रोटेक्शन दिया गया है इसमें। इसमें कई मॉडल है, डिस्नी है, पीछे बाजू ब्रेक बहुत मॉडल। मिस्त्री जी क्या दिक्कत आ रही थी इसमें? ये यहाँ लोग आ जाएंगे हमें ठाण RTR वाले TVS कंपनियों के आदमी। ये दोस्तों वो टैबिट, यह है टाइमिंग चेन। कौन कह रहा? बैटरी लेके आया था। कौन सी चाहिए बैटरी और कौन सा चाहिए? अरे उसकी चाहिए 220 भाई ठा देगी स्लब 5 की रखी मेरे पास। संजय बनवाने बस 21 मॉडल है यार बैटरी। दोस्तों गाड़ी हो गई बिल्कुल तैयार। ये अब आपको चला के दिखाएंगे। इसमें पहले आवाज़ कैसी आ रही थी और अब कैसी आ रही है, आप खुद देख लीजिए। देखो बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही है। जो आवाज़ पहले आ रही थी किट की, वो बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही है अब।